कटके मोड़ना चाहिए या नहीं? क्या इससे हमारे बोन्स कमजोर होते हैं? कटके मोड़ना, जिसको नकल क्रैकिंग भी बोलते हैं, इसके पीछे का साइंस ये है कि हमारे जॉइंट्स के बीच में एक साइनोवियल फ्लूइड होता है। ये जॉइंट्स को स्मूथ और ल्यूब्रिकेटेड रखता है। जब हम नकल्स क्रैक करते हैं, हमारे बोन एक दूसरे से दूर होते हैं और उस साइनोवियल फ्लूइड में गैस बबल्स फॉर्म होते हैं। ये बबल्स फूटने पर वो पॉपिंग वाला साउंड रिलीज होता है। ये सेफ है या नहीं? डोनाल्ड डंगर एक रिसर्चर थे जिन्होंने एक्सपेरिमेंट के लिए 60 इयर्स तक अपने एक ही हैंड के नकल्स क्रैक किए डिफरेंस देखने के लिए, लेकिन उन्हें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई। उनके दोनों हैंड सेम ही वर्क कर रहे थे। दिस इज मोस्ट प्रोबेबली सेफ। और क्या सेफ है पता है? मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। सो सब्सक्राइब।